हाय गाइज, वेलकम बैक टू द माय चैनल गाइज। आज मैं वी मॉडल इनोवा डीजल है, तो आज मैं इसके ऊपर वीडियो बनाने वाला हूँ इंजन के ऊपर। तो आज मैं इसका इंजन का काम कर रहा हूँ। हेड रिमूव आउट किया हूँ और इसमें आवाज़ आ रहा था टक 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 इंजेक्टर के जैसा। तो गाइज जो पिस्टन इसका बोर में टच हो रहा था, और बेसिकली होने का रीज़न क्या होता है, या तो पिस्टन रिंग घस जाता तो टच करता पिस्टन बोर के अंदर, या कनेक्टिंग रॉड बैंड होता तो टच करता है। ये 2 स्टेप पहला फॉलो करने का, फिर उसके बाद में थर्ड स्टेज में जाने का, क्रैंकशाफ्ट थ्रस्ट वाशर में प्ले है क्या। बाकी ऐसा कुछ इशू होता नहीं है। उसका बूस्ट वगैरह जाएगा तो नॉइज जनरेट होने के चांसेस है। तो आज मैं स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा। और गाइज मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि मेरा नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे गाइज। और मुझे एक मोटिवेशन मिलता है गाइज जब मुझे कोई मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करता है। तो मैं सभी से रिक्वेस्ट करता हूं, और गाइज करेंगे तो मैं ऐसा वीडियो बनाते रहूँगा। और दूसरा सेकंड वीडियो मेरा वापस आ रहा है गाइज, स्विफ्ट डिज़ायर डीजल का, तो उसका भी मैं वीडियो बना रहा हूँ। और इसका पहला आएगा, उसका बाद में आएगा। So thank you very much for watching my video guys. So let's get start making video about this car guys. I am showing to all of you whatever I am doing work of this car guys. जूना लाया हूँ ये वाला, ये जूना लाया हूँ। और एक खराब पिस्टन है सीजी वाला। गाइस यही पिस्टन है, और देख सकते हैं आपका क्या कंडीशन है। ये टच कभी करता है, या तो पिस्टन रिंग वीक हो गया तो टच करता है बोर के अंदर, या तो कनेक्टिंग रॉड बैंड है, या कुछ गजल पिन का इशू उसका है, या थ्रस्ट वाशर में कुछ क्रैंकशाफ्ट का प्ले है। तो वो सब चेक करना ज़रूरी है। तो मैं आज इसके ऊपर ही वीडियो बना रहा हूँ गाइस, और आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा इसका कंडीशन देखो क्या हो गया। तो गाइस स्टार्टिंग का वीडियो तो मैं बना नहीं पाया क्योंकि टाइम नहीं था। और गाइस काम करना बहुत इम्पोर्टेंट होता है, जिससे अपना सब कुछ मेंटेन होता है। ये सब सेकंड थिंग आता है गाइस। तो गाइस मैं नॉलेज को शेयर करता हूँ, उसके ऊपर ही वीडियो बनाता हूँ। तो गाइस ये लाइन जब तक हाथ में नहीं लगता है तब तक आप चला सकते हैं। अभी ये हाथ में लग नहीं रहा है तो ये बोर मारने की ज़रूरत नहीं। बाकी मैं सब चेक कर लिया हूँ, इसका डायमीटर वगैरह ओके है। तो पिस्टन रिंग डाल करके आप चला सकते हैं। और पिस्टन रिंग वीक होने की वजह से क्या होता है, घसने का चांसेस रहता है। और गाइस एक इम्पॉर्टेंट चीज़ बताऊंगा, अगर सपोज आपको कम खर्चे में करना है, अगर एक पिस्टन ख़राब है तो मैं सेकंड में एक पिस्टन मंगा लिया हूँ और एक पिस्टन डाल के काम कर दूंगा। अगर आपको कम खर्चे में करना है तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। अगर सपोज एक बोर ख़राब है तो एक बोर मार करके एक पिस्टन बदली करके आप इंजन ओवरऑलिंग कर सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं चारों का चारों मारो, कम खर्चे में करना है तो गाइस हर प्रोसेस है फॉलो करने के लिए। तो सामने वाला कैसा स्टेप फॉलो कर रहा है उसके ऊपर डिपेंड करता है।
एक नंबर काम हो गया है, क्वालिटी वाला, देख सकते हैं। ये है पिस्टन रिंग, पिस्टन रिंग निकाल दिया अभी। अनबॉक्सिंग हो गया है। काम कर रहा है बहुत सुंदर उसकी दोनों कॉलेज के टाइम पे स्टूडेंट तो गाइस ये पिस्टन रिंग में जिसने मेरे को कमेंट में लिखा है, तो गाइस बेसिकली क्या होता है इसमें टॉप, सबको पता है टॉप लिख के आता है, टॉप ऊपर होना चाहिए और हमेशा चेक करने का इसके अंदर, और इसमें जाड़ा पतला रिंग आता है उससे आपको पता चलेगा टॉप रिंग है। और ये सेकंड टॉप है, और ये आप देख सकते हैं दो कंप्रेशन का है और ये दो ऑयल रिंग है। तो अभी मैं डाल के रखा हूँ, नज़दीक लेना, नज़दीक। तो गाइस कभी पिस्टन रिंग डालने के टाइम पे जो ये कट है कभी भी एक इधर होना चाहिए, तो एक इधर होना चाहिए, मतलब 4 रिंग रहेगा तो 4 साइड होना चाहिए। तो अभी आप देख सकते हैं सब अलग अलग है। तो ये प्रोसेस है, बेसिक प्रोसीजर है, तो कोई भी कर सकता है, ऐसा कुछ नहीं है, टफ नहीं है बस। ठीक है हाँ। तो गाइस देख सकते हैं एक कट यहाँ में रखा हूँ और दूसरा ये बाजू रखा हूँ और ये इधर रखा हूँ। एक संध्यानंद दिला होता त्यात हा कॉपीचा ना अच्छा तुम्ही तेच ना मग तेच हो का। हेलो इसने 8,000 रुपये दी है उसकी बस। हाँ ये देख सकते हैं ये डॉट और ये डॉट दोनों अपोजिट होना चाहिए, ये तो मैच हो जाएगा। और नीचे आपको दिखाता हूँ, इधर डंपर पुली में कट है, इसके अपोजिट होना चाहिए, देख सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे है तरंग सा पुली है।
ये लोग ने जो थोड़ा लाइट वाले देने थे तो मार दिया वो काला वाले को खाने को आया तो वो गया तो गाइस ये पंप का है, यहाँ पे देख सकते हैं। आपको दिखाता हूँ एकदम गाइस ये पंप का टाइमिंग है, देख सकते हैं आप। ये पंप का है, हाई प्रेशर पंप है। उसके बाद में ये क्रैंकशाफ्ट पुल्ली का है, यहाँ पे देख सकते हैं। डॉट टू डॉट है, पूरी डॉट टू डॉट आएगा। ये डॉट है यहाँ पे, एक यहाँ है, ये क्या कर रहा है? हाँ हाँ तो गाइस ये मार्किंग टू मार्किंग है। क्या सिंक्रोनाइजर हाँ तो गाइस डन हो गया है अभी, और स्टार्ट करके चेक करूँगा। थोड़ा और बचा है, एयर फिल्टर वगैरह लगाने का, लगा के स्टार्ट करता हूँ गाड़ी। एक फॉस्फेट है, तो गाइस इसके अंदर नोइज़ जो था, तो नोइज़ का मैं वीडियो बना नहीं पाया क्योंकि टाइम नहीं था, और इसमें टक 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 नोइज़ आ रहा था। इंजेक्टर का कैसा आता वैसा नोइज़ आ रहा था। तो पिस्टन बोर में टच हो रहा था सिलू के अंदर, इसके लिए नोइज़ जनरेट हो रहा था। तो गाइस अभी गाड़ी में स्टार्ट रखा हूँ और देख सकते हैं आप, इसका नॉइज़ सॉर्ट आउट हो गया गाइस। इंजेक्टर के जैसा आवाज़ आ रहा था पिस्टन का, टक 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 टक।